परिंदों के लिए जितना ज़्यादा ज़रूरी खाना पीना होता है, उससे ज़्यादा ज़रूरी उनका साफ़ सुथरा इन्वायरमेंट, उनके केजेस होते हैं। अगर उनके केजेस अच्छे होंगे, उनकी जगह साफ़ सुथरी होगी, उनके लिए मौजू होगी, तो यकीन करें आपके परिंदे को खाई हुई खुराक भी लगेगी। लेकिन अगर उसकी जगह मौजू नहीं है, पिंजरा ठीक नहीं है, तो यकीन करें परिंदे की ग्रोथ अच्छी नहीं होगी। आज की वीडियो में हम बात करेंगे कि परिंदों के असील मुर्गों के पिंजरे किस तरीके से डिज़ाइन किए जाएँ कि सर्दी गर्मी में उनको कोई मसला ना बने। उसके अलावा दोस्तों आजकल के दिनों के अंदर हमें ये मसला बहुत ही ज़्यादा शिद्दत के साथ पेश आ रहा है कि दिन के टाइम जो है वो गर्मी हो रही है, रात के टाइम सर्दी हो रही है, जिससे जो नए शौकीन है ना वो कशमकश का शिकार है कि परिंदों को किस तरीके से कवर करना है, आया उनको कवर करना भी है या नहीं करना, कि जिसकी वेंटिलेशन कितनी रखनी है कितनी नहीं रखनी। आज की वीडियो में मैं आपको इन सब सवालों के जवाब देने वाला हूँ कि परिंदों के केजेस का डिज़ाइन किस तरीके से होने वाला है, और उसके अलावा आज के दिनों के अंदर परिंदों की प्रिकॉशंस क्या होंगी वगैरह वगैरह। उसके अलावा मैंने दोस्तों अपना सेटअप जो है बड़ी देर से आप भाइयों को नहीं दिखाया, और बहुत सारे भाई मेरे से सवाल कर रहे थे कि क्या आप सेटअप की रेनोवेशन कर रहे हैं। तो दोस्तों आज मैं आपको सारे सवाल के जवाब दूंगा, और उसके अलावा काफ़ी देर से मैंने आपको परिंदे भी नहीं दिखाया, तो आज के ब्लॉग में आपको इंशाल्लाह मैं सारे परिंदे भी दिखाऊंगा। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, कैसे हैं यार आप सब। उम्मीद करता हूँ सब भाई खैर वाफियत से होंगे, जहाँ होंगे खुश होंगे। दोस्तों मेरा नाम है अब्दुल मोहित अब्बास और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल मोहित अब्बास बट। दोस्तों अगर आपने अभी तक भाई के चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हुआ तो काइंडली यार चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, वीडियो को लाइक कर दीजिए एंड बेल आइकन प्रेस कर दीजिए, ताकि इन फ्यूचर भी आपको ऐसे की वीडियोस देखने को आसानी मिल सके। तो बकायदा अपनी वीडियो का आगाज़ करते हैं। यार वीडियो का स्टार्ट में तो सबसे पहले मेरी आप भाइयों से रिक्वेस्ट है कि मैं ये जो व्लॉग है ना बहुत अरसे बाद दोबारा बना रहा हूँ। काफ़ी देर से मैंने व्लॉग अपने चैनल पर अपलोड नहीं किया। दोस्तों क्या है कि यार रमज़ान का करके मैंने एक ब्रेक ली थी कि यार चलो रमज़ान है, रमज़ान के महीने में मैंने कोई वीडियो शूट्स वाले काम नहीं करने, अपनी इबादत को टाइम देना है, तो उसका करके जो है ना चैनल पे जो है रीच कम हो गई है। तो आप सबसे रिक्वेस्ट है कि यार आप लोगों ने वीडियो को लाइक करना है, शेयर करना है और चैनल को सब्सक्राइब करना है, ताकि आपका भाई दोबारा से उसी तरीके से उसी पोटेंशियल के साथ ग्रो कर सके। तो यार वीडियो का स्टार्ट में सबसे पहले मैं आपको क्या बताऊँ यार, सबसे पहले आपको सेटअप दिखाते हैं, फिर उसके साथ साथ जो है ना वो परिंदे वगैरह भी दिखाते हैं। सबसे पहले मैं आपको सेटअप दिखाता हूँ। तो यार सेटअप से पहले मैं आपको आज के मौसम के हालात दिखा देता हूँ, जिसकी वजह से मसले मसाइल बन रहे हैं। चेक करें माशाल्लाह आज जो है ना वो क्रिस्टल क्लियर किस्म का आसमान था, बहुत ही शानदार था। अभी फ़िलहाल जो है ना वो सनसेट हो रहा है, तकरीबन हो ही चुका है, तो इस वजह से जो है ना आसमान ज़रा थोड़ा डल हो गया। लेकिन इस साइड पे आप देखें तो अभी भी नीला नीला सा आसमान आपको नज़र आएगा। तो यही है कि यार आज सुबह का टाइम जो है गर्मी थी, रात को हवाएं चलना शुरू हो जाएंगी, ठंड हो जाएगी, और उसके बाद अल्लाह का भला करे, कल तो वैसे ही मोबाइल बारिश हो कर रहा है ना। तो खैर अब हम अपने सेटअप पे आते हैं। कुछ इस तरह की लुकिंग है जी इस टाइम पे हमारे सेटअप की, आप चेक करें माशाल्लाह। अच्छा मैं अभी आपने ना फ़िलहाल ये गंदगी सारी को इग्नोर करना है। मैंने जैसा कि अपनी एक पिछली वीडियो में आप लोगों से पूछा था कि यार किस तरीके से सेटअप बनाया जाए, तो मुझे यार कुछ इस तरीके से समझ आई थी, तो मैंने इस चीज़ को इंप्लीमेंट किया। अभी ये बस ना कुछ वजूहात की बिना पे पेंडिंग में ही है, सारा काम वहाँ का वहीं पड़ा हुआ है, रुका हुआ है। क्या क्या चीज़ें की हैं, किस किस तरीके से की हैं, वो मैं आपको बाद में बताता हूँ। इससे पहले हम अब बात करते हैं कि परिंदों को किस तरीके से रखना है। जो आपको इतनी गंदगी और ये सारा नज़र आ रहा है ना, इसके बारे में मैं आपको ज़रा ब्रीफली समझा दूँ, फिर हम इस बात पर आते हैं कि इनको किस तरीके से हमने मैनेज करना है। चलें जी अंदर चलते हैं। पहले तो हम डायरेक्ट चले जाते थे केजेस तक, अब ज़रा यूँ झुक के जाना पड़ता थोड़ा सा ना। तो ये केज नंबर 1, यहाँ पे जी हमारे सारे ये जो पट्ठे पुट्ठे तैयार हो रहे हैं ना माशाल्लाह, वो यहाँ पे होते हैं। सुल्तान और उसकी जो क्वीन है वो भी यहाँ पे होते हैं। अच्छा अब ये है कि ये आप केज में देखें बहुत ही गंद पड़ा हुआ है, जबकि मैं अपनी हर वीडियो में कहता हूँ कि यार केजेस में गंद ना हो, लेकिन अब खुद डाल के बैठा हूँ। ये देखें बिट्ठे तूड़ी ये वो सारा कुछ। अब इसकी वजह क्या है, इसकी वजह ये है कि यार वो देखें मैंने ना बल्ब वगैरह भी उतार दिए थे ऊपर से सारे। मैं कहा यार मौसम तो गर्म हो गया है, परिंदों के मुँह खुल गए हैं, तो क्या फ़ायदा। लेकिन जनाब हुआ क्या है कि बारिशें शुरू हो गई हैं, ठंड हो गई अच्छी खासी, जिसका करके फिर मैंने यहाँ पे ये तूड़ी पड़ी रहने दी। अब परिंदे जब वो तूड़ी के अंदर रहते हैं उन्हें बिठे कर करके ना सारी तूड़ी की वाली कंडीशन बना दी है। लेकिन मैं अभी जस्ट चेंज इस वजह से नहीं कर रहा कि एक तो यहाँ पे ये काम शम चल रहा है सारा ना, ये देखें ये काम वगैरह हो रहा है, और दूसरे नंबर पे अभी जो है वो मौसम के मिजाज ही कुछ इस किस्म के हुए हैं, जिसका करके मैंने अभी ये चेंज नहीं की। मैं जब नया बेडिंग मटीरियल डालूंगा तो इंशाल्लाह उसके ऊपर एक वीडियो बनाऊंगा, ताकि आप लोगों को भी समझ आ जाए कि बेडिंग मटीरियल कैसे होना चाहिए। फिलहाल ये गंदगी की वजह यही है कि बारिशें हैं, परिंदे अंदर जाते हैं बाहर आते हैं, वो पाँव के साथ चिपक के बाहर आता है, तो सारा गंद पड़ जाता है। कि जिसके हालात भी अभी आप देख लें, ये सारे जो है ना अभी रेनोवेट करने हैं। तो बाकी मैं कवर किस तरीके से कर रहा हूँ इस चीज़ पर बात कर लेते हैं। तो यार जहाँ तक परिंदों को रात को कवर करने की बात है ना, तो आपने सबसे पहले अपने एरिया के इन्वायरमेंट को चेक कर रहना है। अब मेरे यहाँ पे हवा बिल्कुल इस टाइम नहीं चल रही। रात को जो है ना पिछली रात को हवा जो है वो काफ़ी चल रही थी, काफ़ी शदीद किस्म की हवा चल रही थी, जिसका करके ये देखें एक तो ये मैंने लगाई हुई है आगे, और उसके अलावा ये शीट जो है ना पहले आपको पता होगा कि ये डायरेक्ट नीचे आ जाती थी, लेकिन अब जो है ये नीचे नहीं आती, जिसका करके इसको यहाँ पे इस तरह रखा हुआ है ताकि बारिश आए तो पानी इसके अंदर गिर जाए। अभी भी पड़ा होगा पानी बीच में, मैं आपको दिखाता हूँ। ये देखें अभी भी पानी जो है ना वो शीट के बीच में पड़ा है, और इस
साइड वाला मैंने जो है ना वो निकाल दिया था। इस तरीके से कुछ अभी मैंने इसको मैनेज किया हुआ है। ये मैंने बनाई हुई है उससे बारिश से बचने के लिए, उसके अलावा ये मैंने डाली हुई थी इन सुराखों को कवर करने के लिए। इस साइड वाला कपड़ा अभी तक लगा हुआ है, ये देखें। और उसके अलावा जो मैं इनको कवर करता हूँ, जिस तरह मैं सर्दियों में इनके आगे कपड़े लगाता ना, पहले तो खैर शीटें भी लगाई थी और डबल डबल कवर किया होता था, लेकिन अब मैं उस तरीके से नहीं करता। अब मैं सिंपली इनके आगे जो है ना वो कपड़े डाल देता हूँ। कपड़े साढ़े वो देखें वहाँ नीचे पड़े हुए हैं, बस इनको मैं कवर कर देता हूँ और बंद कर देता हूँ अगर हवा वगैरह चल रही हो। क्योंकि वैसे इस टाइम पे केजीज़ के अंदर गर्मी होना स्टार्ट हो गई है, तो हम जो है ना इनको इस तरीके से कवर नहीं करते, बस सिंपली ये कि कपड़ा डाल देते हैं जब हवा चल रही हो। तो कुछ इस तरीके से मैं इनको कवर कर रहा हूँ। बाकी खुराक अभी वही है, कोई भिगो के नहीं मैं दे रहा। तो ये देखें जी माशाल्लाह परिंदों को आप देख लें, परिंदे अल्हम्दुलिल्लाह बिल्कुल सेट जा रहे हैं, खा पी रहे हैं, पोटे छोटे इन्होंने भरे हुए हैं अपने। और अब खैर इनसे हट के हम बात करते हैं, इनका शौक मैं आपको बाद में करवाता हूँ, पहले हम बात करते हैं इस सेटअप की। अच्छा यार, इन केजीज़ को बनाने का जो मकसद था वो मैं अभी आपको समझाता हूँ। मैंने पहले आप लोगों से मशवरा मांगा था कि यार इस तरीके से केजीज़ को जब वो लंबा कर लिया जाए या फिर इस तरह आगे को ले आया जाए। तो मैं आगे को क्यों लेके आऊँ, ये सारी डिटेल जो है ना मैं आपको भी दे देता हूँ इस चीज़ की। अभी फ़िलहाल जितने मेरे केजीज़ हैं ना उतना मैंने आगे ये फ्रेम बना दिया, और उनमें से अभी सिर्फ ये वाला फ्रेम जो है ना ये हमने फ़िक्स किया उसकी जगह पे यहाँ से। बाकी ये है कि इसके भी अभी कुछ जो है ना वो पेज लगने हैं नीचे। उसके अलावा हमारा जो ये वाला फ्रेम है ये तो वैसे ही टोटली अभी फ्री पड़ा हुआ है ना, इसको तो हमने छेड़ा ही नहीं है। और इस साइड से भी अभी वैसे ही फ्री है, क्योंकि इसके ऊपर अभी ड्रिलिंग वगैरह होनी है। जब प्रॉपर ड्रिलिंग वगैरह होगी तो उसके बाद ये निज़ाम सेट होगा। और कुछ ये फटियाँ वगैरह चेंज करनी थी, क्योंकि यार रात के टाइम काम कर रहे थे तो फटियाँ कुछ ख़राब हो गई, जिसका करके आर्जी तौर पर ये लगाई थी। लेकिन क्या कि इनको इंशाल्लाह ताला उतार के चेंज करके ना ये फ्रंट सारे को हम इंशाल्लाह सेट कर लेंगे। अब केजीज़ को यहाँ पे बनाने का मकसद क्या था? केजीज़ को यहाँ बनाने का मकसद शहज़ादो ये था कि पीछे तो हो गया पक्के खुडों का इंतज़ाम ना, कि अगर जो सर्दी वाली कंडीशन हो, जिस तरह अभी मैं इनको बंद कर रहा हूँ कि शीटें शूटें लगा देता बंदा, कपड़े आगे फेंक देता है, तो ये पीछे टोटली कवर हो जाते हैं। सर्दी में ही इनका बेनिफिट भी हमें ये है कि जिस टाइम पे सर्दी के अंदर धूप निकले, चुप करके जी परिंदे बाहर निकाल लिए और यहाँ पे इनको धूप लगवा ली और अंदर बंद कर दिया। अभी अपने अलग अलग केजीज़ में है। अगर मैं इनको छोड़ता हूँ तो मैं इनको छोड़ूंगा तो पहले एक केज वाले खोलूँगा, जितना पहले एक केज खाली था इनको छोड़ा हुआ था, इनको बंद किया, उनको खोलूँगा, उनको बंद करूँगा, उनको खोलूँगा, इस तरीके से मसला आता था। लेकिन अब क्या होगा, दरमियान में जालियाँ शालियाँ लगा के सारी यहाँ तक जो है ना मैं लगा दूंगा पर्दा, यानी फुट तक, और ताकि परिंदों को जो है ना वो नज़र ना आए एक दूसरे को आपस में। तो फिर क्या होगा, यहाँ से धूप निकलती है सुबह हमारे ना, यानी कि मशरिक वाली साइड ये है और मगरिब वाली साइड जो है वो है। तो जब सुबह धूप निकला करेगी, जो सर्दियों में हम धूप लगवाते हैं, तो वो सीधी धूप आया करेगी यहाँ जालियों से अंदर, और परिंदों को यहाँ पर धूप लगा करेगी ज़बरदस्त किस्म की। उसके अलावा गर्मियों में क्या बेनिफिट है, गर्मियों में भी आप जिस तरह देख रहे हैं सूरज वहाँ पर गुरूब हो रहा है पीछे, तो वो पिछली वाली जो दीवार है ना खुडों की, वो सारी वजन हो जाती है गर्म आग, जिसका करके परिंदे जो हैं इन केजीज़ के अंदर उनके मुँह खुल जाते हैं, जिस तरह कभी भी आपको नज़र आ रहा होगा। तो परिंदों को मसला बनता है। उस कंडीशन में क्या होगा, अंदर वाले दरवाजे खोल दिया करेंगे, परिंदे आराम से बाहर आएंगे, यहाँ पे आके बैठेंगे, अपनी मर्ज़ी से अंदर बैठना हो अंदर बैठ जाए, बाहर आना हो बाहर आ जाए, इंजॉय करेंगे। तो इस वजह से मैंने इस जो है ना ये सारा मैकेनिज़्म जो है इनका बनाया, ये वाला मैंने जो इम्प्लीमेंट किया। वैसे मैं अगर आगे को कर लेता ना, तो आगे को मसला ये था कि यार वही दीवार पीछे आ जानी थी और उसी दीवार से परिंदों को दोबारा मसले मसाइल। और उसके अलावा एक मेजर कॉज जो थी वो ये थी, ये पड़ा जी आउटडोर एसी का। जब एसी चलता है तो फिर यहाँ पे हो जाती है गर्मी और परिंदों को ज़्यादा मसले बनते हैं, इसलिए मैंने ये सारी चीज़ जो है ना वो की है। अब मैं आपको इनकी डायमेंशंस वगैरह के बारे में सारा बता देता हूँ। इनको जिस तरीके से बनाया उसका पर्पज़ तो मैंने आपको बता दिया है, डायमेंशंस, और इसके अलावा जो ये नीचे ईंटों का फ्रेम बनाया इसके बारे में मैं समझा देता हूँ। यार ये जो ईंटों का फ्रेम बना है ना, ये तकरीबन 4 ईंटें लगी हैं, 1 2 3 4 रद्दे लगी हैं, तो ये तकरीबन कोई फुट सवा फुट 1.5 फुट के करीब बनती हैं, इससे ज़्यादा नहीं है। इसकी वजह क्या थी, ये फ्रेम बनाने की मकसद क्या था, वैसे तो हम पूरा लकड़ियों का भी बना सकते थे, लेकिन इसकी वजह ये थी, एक तो यार वो देखे ना हमारे पास ईंटें पड़ी थी, मैं कहा चलो यार ये ईंटें भी यूटिलाइज़ हो जाएंगी, और दूसरे नंबर पे जिस टाइम पे परिंदा लगता है ना साथ दीवारों के खाने को देख के किसी भी वजह से, तो ये दीवारें जो है ना वो बर्दाश्त कर जाती हैं, लेकिन जो दरवाजे होते हैं ना, या जाली होती है या लकड़ी होती है, उसका बड़ा गर्क हो जाता है। जैसे कि आपको वो अंदर टेढ़ा मेढ़ा दरवाज़ा नज़र आ रहा होगा, उधर आ रहा होगा, परिंदे बड़ा गर्क कर देते हैं। माशाल्लाह ये छोटे परिंदे नहीं है, ये बड़े परिंदे हैं, तो इस वजह से इनको ये मसले मसाइल बनते हैं। दूसरे नंबर पर यार ये ईंटों के नीचे ड्रेन बनाने थे, पहला ड्रेन, दूसरा ड्रेन और ये तीसरा ड्रेन, ताकि पिंजरों की ड्रेनेज होती रहे। ड्रेन किस तरीके से बनाए हैं, वैसे तो हम डायरेक्ट गोल पाइप भी रख सकते थे, लेकिन जगह इक्वल नहीं थी, इसलिए पाइप को ये देखें इस जगह से काटा है, काट के फिर रखा है ताकि पानी आए तो पाइप का करके ना रुके। बाकी अगर इसकी डायमेंशंस की बात की जाए तो यार इसकी डायमेंशन जिस तरह पिछले केजी से ना मारे, वैसे ही इसकी डायमेंशन आगे, यानी 4x4 पीछे था, 4x4 ही आगे कर दिया। देखें ना सेम उस तरह ही जिस तरह पीछे था वैसे ही आ गया। ये कितना प्रैक्टिकल है कितना नहीं है, ये सारा तो अब जब हम इसको यूज़ करेंगे उसके बाद ही हम जान सकते हैं कि कितना प्रैक्टिकल
रहता है मॉड्यूल, कितना नहीं रहता, ये सारा तो फिर हमें बाद में पता चलेगा। ये यार ये वाली जो साइड है ना, इसको भी अभी हमने सेट करना है। ये देखें, ये सीमेंट की बोरी पड़ी हुई है, बारिशें हो रही हैं, बारिशों में पड़ी थी, थोड़ी सी उठा के नीचे कर दी थी, पता नहीं अब सलामत भी है कि नहीं है। ये जो वो फ्रेम बने हैं उनका एक दरवाजे का फ्रेम जो है ना वो हाफ़ कंप्लीट है, हाफ़ होना है, बाकी फ्रेम कटे पड़े हैं। अब मैं क्या सोच रहा हूँ कि इसको कंप्लीट करने के बाद ना हम यहाँ पे भी आगे इस तरह जो हमारे पास ईंटें बच रही हैं ना, यहाँ तक पूरा ही उस तरह का केज एक बना लें, क्योंकि यार केजिस की हमें ज़रूरत है। केजिस की ज़रूरत इस वजह से है क्योंकि ये जो पट्टे हैं ये हो गए हैं माशाल्लाह बड़े, तो ये आपस में लड़ पड़ते हैं। उस दिन ये चीना और वो आपस में लड़ पड़े थे, तो यार बहुत ही ज़्यादा जो है ना वो मसला बना था हमें। अभी माशाल्लाह आप इसका शौक करें ज़रा, अभी क्रीज़ों में है परिंदे, ये देखें माशाल्लाह ये बहुत शानदार परिंदा है। ये भी बड़ा शानदार और बड़ा मजबूत परिंदा बन रहा है। इस दफ़ा क्लच के जो परिंदे थे बहुत ही शानदार रहे हैं माशाल्लाह। ये मुर्गी फ़िलहाल इसके साथ जो है ना वो लगाई हुई है, ये बहुत ही मजबूत गन जोड़ वाली मुर्गी है, बहुत ही शानदार किस्म की। बाकी ये वाला जो है ये तो अपना शहज़ादा, जिसको मैंने नाम दिया था फ्यूचर सुल्तान का, जूनियर सुल्तान, फ्यूचर सुल्तान माशाल्लाह। ये इसके साथ की पठी इसी की बहन है। और ये मुर्गा माशाल्लाह अभी माशाल्लाह आप देखें कि सर्दी भी गुजरी है, गर्मियाँ भी चल रही हैं, सर्द गर्म मौसम भी चल रहा है, लेकिन माशाल्लाह परिंदे बिल्कुल अपने जोबन पे हैं। पहले ये इकट्ठे ही रहते थे आपस में, लेकिन फिर ये ना लड़ पड़े थे, जिसका करके अलग करना पड़ा इनको। और ये माशाल्लाह जी सुल्तान साहब हमारे, ये देखें ये फिर जो है ना इन्होंने चोंचें लड़ानी शुरू कर दी हैं। अब मैं पहले इनको साइड पर कर लूँ। अच्छा यार, उनको मैं छुड़वा आया हूँ, तो उसके बाद इस केज के अंदर जो है ना वो काफ़ी परिंदे हैं माशाल्लाह। ये जो हमारे इस साल के पट्टे पट्टियाँ तैयार हो रहे हैं ना, वो सारे मैंने उनके साथ ही, माँ बाप के साथ ही रखे हैं, ताकि माँ बाप जो है ना वो अपने परिंदों की केयर, बच्चों की केयर करें अच्छे तरीके से, और हमारे पास अच्छा रिजल्ट है माशाल्लाह। ये पट्टी के फेस का म्यार चेक करें, पीछे जो पट्टा है वो चेक करें, बीच में अब ना बहुत सारे भाई मुझे मैसेज करते हैं वो वाले पट्टे के लिए, वो जो पीछे नहीं खड़ा उसके लिए बहुत सारे भाइयों के मैसेज आ रहे हैं मुझे। इतने भाई मैसेज करते हैं कि भाई ये पट्टा, क्योंकि मैंने ना इसकी फेसबुक पे पोस्ट लगाई थी, दोस्त भाई जो है ना वहाँ से देख देख के कह रहे हैं कि भाई ये पट्टा दे दें। तो यार असल में इस केज के अंदर सिर्फ एक जो ब्राउन पट्टा है ना वो आप लोगों को मिल जाएगा। उसके अलावा ये जो सामने आ गया, ये माशाल्लाह डबल हाइट में जा रहा है, बाकी परिंदों की निस्बत अच्छा वेट बना गया है, अच्छा ये अपना सारा निज़ाम सेट कर गया है माशाल्लाह, बहुत शानदार जा रहा है। परिंदे की आँख का म्यार, फेस का म्यार, नलियों का म्यार टॉप नॉच। उसके अलावा एक ये परिंदा अवेलेबल है, उसके अलावा एक ये जो चीना है ना ये अवेलेबल है। अगर आपने रब्ता करना है इनके लिए आप कर सकते हैं, लेकिन बाकी किसी परिंदे के लिए यार खुदा रब्ता ना कीजिएगा, क्योंकि अभी मेरे पास सफ़ेद परिंदे अवेलेबल नहीं है। वैसे दोस्तों में उन्होंने कहा हुआ है, उनके पास चीज़ें पड़ी हुई हैं, अगर आपको चाहिए होंगी मैं आपको रेफ़र कर दूँगा, आप वहाँ से ले लें। लेकिन ये कि मेरे पास अभी जो वाइट में बर्ड है ना वो कोई अवेलेबल नहीं है, वाइट के बर्ड सारे खुद रोके हैं, ये भी इन प्रोसेस में, इस वजह से मैं आपको इनका ना क्लियरली शौक नहीं करवा रहा। इंशाल्लाह ताला जैसे ही परिंदे तैयार होंगे आपको इनका भी मैं प्रॉपर शौक करवाऊँगा। इनकी माँ जो है वो बैक साइड पर चली गई है, उसके साथ भी एक बड़ी यार ट्रेजेडी हुई है। वो क्या थी वो मैं इंशाल्लाह आपको किसी और वीडियो में बताऊंगा, और बाकायदा फिर आपको मैं ये भी बताऊंगा कि वो ठीक हुई है या नहीं हुई। तो कुछ ये निज़ाम है, इस तरीके से मैं आजकल परिंदे बंद कर रहा हूँ। अभी देखें जैसे इनको मैंने बंद किया तो साथ ये बर्तन शर्तन निकालनी है माशाल्लाह, ये सब वो खा लेते हैं, उसमें मैं बर्तन शर्तन इनको उठा लेता हूँ। तो इस किस्म का निज़ाम जो है ना जी हमारे इस टाइम पे यहाँ चल रहा है। अब देखें जैसे जैसे शाम होना शुरू हुई है, मैं आपको चेक कराता हूँ, ये देखें हवा चलना शुरू हो गया साथ ही, और ठंडी हवा है इस टाइम। तो ये मसले आ रहे हैं परिंदों को। तो अगर आपके वहाँ पे भी रात को हवा वो चले तो परिंदों को आगे से कवर कर दें, ताकि परिंदों को डायरेक्ट हवा ना पड़े और परिंदे बीमार ना हो। तो यार दोस्तों ये था मेरा आज का व्लॉग। काफ़ी देर से मैंने व्लॉग नहीं बनाया था, और बहुत सारे भाई बहुत सारे किस्म के सवाल कर रहे थे कि मोहित भाई आप परिंदे नहीं दिखा रहे, परिंदों को क्या हुआ है, मोहित भाई आप सेटअप नहीं दिखा रहे, सेटअप को क्या हुआ है, वगैरह वगैरह इस तरह के सवाल आ रहे थे। और उसके अलावा मैंने कहा चलो यार इसमें एक एडिशनल चीज़ बता देते हैं कि मैं परिंदों को कवर किस तरीके से कर रहा हूँ, ताकि जो हमारे नए भाई हैं ना उनको इस चीज़ के अंदर मसला ना हो और वो आसानी से अपने परिंदों को कवर कर सके। तो समझाने की कोशिश की, उम्मीद है कि यार आप लोगों को समझ आ गई होगी। बाकी आप लोगों ने बताना है कि आपको मेरा केजीज़ का जो सेटअप है अभी मैं बना रहा हूँ वो कैसा लगा। इंशाल्लाह इसके अंदर और भी बहुत सारी चीज़ें ऐड होनी है। ये तो अभी आपको मैंने सिर्फ मेन बात बताई है ना कि इस तरह फ्रेम बना देंगे, ये कर देंगे, वो कर देंगे। अभी और भी इसके बारे में बड़ा कुछ सोचा हुआ है, लेकिन पहले इसको इंप्लीमेंट करेंगे इंशाल्लाह, उसके बाद बाकी सारी चीज़ें जो है ना वो हम करेंगे। तो उम्मीद करता हूँ कि यार आपको परिंदे भी अच्छे लगे होंगे, सेटअप भी अब आपको बनता समझ आ रहा होगा कैसे का बन रहा है। अच्छा तो खैर नहीं लगा होगा जो हालात में। बाकी इंशाल्लाह ताला आप लोगों से एक नई वीडियो मुलाकात होगी, तब तक के लिए भाई को दीजिएगा इजाज़त। अल्लाह हाफ़िज़।